क्या मैं अंडे की ऑमलेट बना सकता हूँ या फिर मेरे किस्मत में ही मैगी लिखी है बनाना। तो आज मम्मी ने मुझे चैलेंज दिया है कि तू आज बना के दिखाएगा मुझे अंडे की ऑमलेट। मैं सोच रहा हूँ कि कुछ अलग स्टाइल में बनाते हैं, कुछ ऐसे स्टाइल में। चलो बनाते हैं। वैसे मैं फर्स्ट टाइम बना रहा हूँ अंडे की ऑमलेट। पहले अपने कवच पहन लेते हैं। चलो अब बनाते हैं। मैंने फोड़ दिया है अब अंडा। मैं कुछ ऐसे बनाने की सोच रहा था लेकिन ये क्या बन गया। चलो आपको ये बात नहीं बनाते हैं। सबसे पहले डालते हैं नमक, अब डालते हैं मिर्ची पाउडर। अबे ये क्या बन गया यार। ये टट्टी किसने की है? चलो अब टेस्ट कराते हैं मम्मी को। भाई मम्मी ने तो उसे पास कर दिया। भाई मम्मी कह रही बिल्कुल अच्छी बनी है। चलो अब मैं टेस्ट करके देखता हूँ। भाई बहुत अच्छी बनी है भाई। और ऐसी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर लो।